हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। निशांत आप समस्त स्वागत कर मो चैनल को। तो मुझे मिनी ट्राइपॉड मगैली अमेजन रु सफ्टन तेणु से आज सी पहुँची जाइए अनबॉक्सिंग करवा अनबॉक्सिंग कर देखा प्रोडक्ट केमती कौन रही। चलते अनबॉक्सिंग करवा फ्रेंड्स। एवं आम यहाँ अनबॉक्सिंग करवा पैकेज देखा कौन कौन रही। तो बिलटा रहा बिलटा ब्लैक कलर यहाँ तेज यहाँ बर्तमान खोला बर्तमान देखा बाहर करके पैकेट एमती रोचे यार मिनी ट्राइपॉड पूरा फिटिंग है फटो रही है दीटा एमती रही सब डिटेल्स लिखाई कौन कौन कर खोलिया देखा। तो जरी रे दीटा अच्छी यहाँ हूँ ट्राइपॉड यहाँ हूँ ट्राइपॉडटा यहाँ हूँ मोबाइल होल्डरटा यहाँ हूँ मोबाइल होल्डर। तो यही जोटा देखुं यहाँ कनेक्ट हम दीटा जाक फिक्स है यहाँ मिनी ट्राइपॉड हम यहाँ मोबाइल होल्डरटा यहाँ 360 डिग्री अच्छी रोटेशन एमती करें वर्टिकल हॉरिजॉन्टल 360 डिग्री रोटेशन होती मैनुअली ये मूवमेंट करें। देखिए बर्तमान फिक्स करेंगे लगे मैनुअली टाइट करा पड़ो मैनुअली टाइट करा पड़ो बर्तमान यहाँ रेडी हो गला। यहाँ ब्लॉगिंग वीडियो पे यहाँ बहुत बढ़िया अच्छे धरिकी ब्लॉगिंग वीडियो पे यहाँ बहुत भल अच्छे। यहाँ रहा आप हॉरिजॉन्टली कले यहाँ सेल्फी मोड जब रखा चाहते आप रखिए और यदि वीडियो मोड लॉन्ग वीडियो कर हॉरिजॉन्टली टाइट जो टाइप एक मूवमेंट करेंगे जो टाइप आप रखा चाहते सेमती रहीपर जो टाइप आप रखा चाहते सेमती भी रखिपर 360 डिग्री रोटेशन रही बहुत भल अच्छे। एवं मोबाइल प्रोडक्ट विषय जब जाना चाहिए तो प्रोडक्टा हूँ सफ्टन कंपनी मेड इन चाइना ब्लैक कलर यहाँ यार वेट हूँ 90 ग्राम ये प्रोडक्ट वेट हूँ 90 ग्राम ये 450 ग्राम पर्यंत वेट क्यारी कर रबर मटेरियल कहते हैं हार्ड प्लास्टिक रबर लिखुं हार्ड प्लास्टिक अच्छे। यहाँ जो ट्राइपॉडटा यहाँ हूँ 11.5 सेंटीमीटर ये जो मोबाइल साइडटा यहाँ हूँ 4.2 सेंटीमीटर यहाँ एक्सटेंड कले मोबाइल रखापी यहाँ हूँ 10 सेंटीमीटर और टॉप टू बॉटम जो पूरा हाइटा देखिए यहाँ 20 सेंटीमीटर रोच स्टैंड पे 3 लेग अच्छे यहाँ 3 लेग ये देख पारे ये खसबनी बोली स्लीप करेंगे तेनाली ये ग्रिप अच्छी रबर ये रखी देखा यहाँ मल्टी यूज कर ब्लॉगिंग वीडियो यूज कर टेबल रखिकी देखिए जब आम मोबाइल लगे देखा। यहाँ सेल्फी मोड रहा एमती सेल्फी मोड यहाँ एमती धरिकी ब्लॉगिंग वीडियो को एमती 360 रोटेशन अच्छे जमती टेबुल भी रखिकी रखिए रखी देखिए। तेणु ओवरऑल प्रोडक्ट मत बहुत बढ़िया लगे रेट अनुसार प्रोडक्ट
ठीक अच्छे मात्र 265 प्राइस आर अमेजन रे मल्टी फंक्शन अच्छी टेबुल रखिक आप मोबाइल देखिपारे ब्लॉगिंग वीडियो काम लगे सेल्फी भी नहीं पारे तेणु ओवरऑल प्रोडक्ट मत तो भल लगे यूज कला जना पड़ो आप वीडियो केमी लगे निश्चित कमेंट बॉक्स में देखिए जनइबे जब वीडियो भल लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें भूलें आप यूज जदि प्रोडक्ट आप मगाती ताले यूज कला निश्चिंत जनइबे केमती प्रोडक्ट पड़ला रोची नमस्कार जय जगन्नाथ।